दोस्तों यदि आपके मोबाइल फ़ोन में भी आवाज़ नहीं आ रही, ठीक है, आपकी या किसी कोई फ़ोन आए या मैसेज आए, ठीक है, आपके मोबाइल फ़ोन में किसी का भी फ़ोन आए, ठीक है, कोई मैसेज वगैरह आए, कोई नोटिफिकेशन आए या आप फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब कुछ भी चला रहे हों, ठीक है, तो आप जब भी किसी वीडियो को प्ले करते हैं तो आपके वहाँ पर आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पर कोई वीडियो चलाते हैं, ठीक है, तो देखिए यहाँ पर कोई आवाज़ नहीं आई, ठीक है। तो आखिर ऐसा क्यों, हमारे मोबाइल फ़ोन में क्या हो जाता है जो आवाज़ नहीं आती? तो चलिए सारा स्टेप बाय स्टेप आपको सभी तरीके बता दें, ठीक है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन का जो सेटिंग ऐप है उसमें चले जाना। बहुत से लोगों को ये भी नहीं पता होगा कि सेटिंग ऐप क्या होता है, ठीक है। तो आपको देखिए इस प्रकार से ऑप्शन दिख जाएगा, तो ये है सेटिंग्स का, ठीक है। यदि आपको पता है तो बढ़िया बात है, ठीक है। तो यहाँ पर चले आने के बाद अब ऐसा इंटरफेस आएगा, तो यहाँ पर आपको देख लेना एक साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। इस पर यहाँ पर शो भी छपा भी दिखेगा, ठीक है। तो इस पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे, आप देखिए आपको यहाँ पर देख पाएंगे, देखिए एक ऊपर के आप साइड ऑप्शन है म्यूट का, ठीक है। यदि यहाँ पर जो आपका इनेबल होगा, जैसे कि हम यहाँ पर इनेबल कर देते हैं, यदि ये इनेबल होगा, ठीक, तो यहाँ पर के जितने भी ये दो रिंगटोन वाला और नोटिफिकेशन वाला है, ठीक है, तो यहाँ पर जिनकी जो लेंथ है बिल्कुल स्लो हो जाएगी, यानी कम हो जाएगी, ठीक है। तो ये म्यूट भी हो सकता है, तो इसे आपको अनम्यूट कर देना है, ठीक। तो देखिए जी सेट हो चुका है, ठीक है। इसके बाद अब ये जो ऑप्शन हमारे वो अलग हैं, वाइब्रेट वैन साइलेंट, यानी कि जब भी हमारा फ़ोन साइलेंट होगा, ठीक है, तब हमारा फ़ोन वाइब्रेट करेगा, ठीक है। इसके बाद जब भी हमारा नीचे वाला ऑप्शन है वाइब्रेट वैन रिंगिंग, यानी कि जब भी फ़ोन हमारा बजेगा, ठीक है, जब किसी की कॉल वगैरह आएगी, ठीक है, तब हमारा फ़ोन वाइब्रेट करेगा, यानी कि टोन भी बजेगी फिर भी वाइब्रेट करेगा। इसके अलावा किस जब साइलेंट होगा और कोई फ़ोन करेगा तब ऊपर वाला ऑप्शन है उसकी वजह से काम होगा, यानी कि तब केवल वाइब्रेट होगा, यानी कि जब साइलेंट होगा तब वाइब्रेट होगा और जब टोन आएगी तब भी वाइब्रेट होगा नीचे वाले ऑप्शन की मदद से, ठीक है। इसके बाद जो मीडिया का ऑप्शन इसे आपको यहाँ से फुल कर लेना, इस प्रकार से इसे कर लेना, इसे भी आपको यहाँ पर कर लेना और इसे भी यहाँ से कर लेना, ठीक। सबको यहाँ से कर लेना है आपको, ठीक है। इसके अलावा आपको यहाँ पर ऊपर की साइड चले आना है, ठीक है। यहाँ पर एक ऑप्शन है हमारा ये वाला साइलेंट का, तो आपको देख लेना कि ये हमारे यहाँ पर साइलेंट तो नहीं है, यानी कि इनेबल तो नहीं, ठीक है। तो आपको इसे डिसेबल कर देना। इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन डू नॉट डिस्टर्ब, इसे भी आपको ऑन हो तो इसे आप कर लेना, ठीक है। यही ऑप्शन आपको यहाँ नीचे भी साइड यहाँ इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी मिल जाएगा, देखिए डू नॉट डिस्टर्ब का, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर है टर्न ऑन मैनुअली। अगर आपने इसे यहाँ पर ऑन कर दिया तो आपको इस प्रकार से ऊपर की साइड जो आधा चांद है वो दिखाई देगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको देख लेना। इतना सब कुछ करने के बाद आपका मोबाइल फ़ोन है वो आवाज़ आने लगेगी आपके मोबाइल फ़ोन में। यदि तब भी आवाज़ ना आए, ठीक है, तब एक प्रॉब्लम आती है, तब भी ना आए, तब आपको जो आपके फ़ोन का वो है साउंड स्पीकर वगैरह जो है, ठीक है, तो उसे आपको चेक कर लेना, ठीक है, यानी कि उसमें डस्ट वगैरह हो तो उसे साफ़ कर देना है, ठीक है, या फिर आपको किसी शॉप पर दिखा लेना है, ठीक है, तब आपके मोबाइल फ़ोन में आवाज़ आने लगेगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, थैंक यू।